राम राम सा दोस्तों। आज मैं आपके लिए खांसी के लिए एक रामबाण और एक असरकारक दवाई लेकर आए हैं, जिसका नाम है तुसिन DMR सिरप। जी हाँ दोस्तों, आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। आपके इन्हीं कारणों से मैं नए नए वीडियो आपके सामने लाता हूँ और मेरी हौसला अफजाई होती है। तो आज हम बात करेंगे एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में और एक रामबाण प्रोडक्ट के बारे में जिससे आपकी खांसी, सूखी खांसी जो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तुसिन DMR सिरप ये एक बहुत ही शानदार और यूनिक फार्मूला है। मतलब अभी तक ऐसी कोई सिरप नहीं आई है मार्केट में जो इसका फार्मूला और इसके कंटेंट दूसरी सिरपों में पाई जाए। तो तुसिन DMR एक ऐसा फार्मूला है जिसको आप 10 ml TDS ले सकते हैं, दिन में 3 बार ले सकते हैं, और ये बहुत ही शानदार फार्मूला है। और इसके अंदर ये सारे कंटेंट हैं जो मिले हुए हैं। और अगर इसकी MRP की अगर बात करें तो 105 रुपये में मिल जाती है। और कंपनी की अगर बात करें तो ये सिस्कैम कंपनी है। इसमें लिख रखा है एंटी टिश्यूज, एंटी एलर्जिक भी है, ये एक्सपर्टेशन भी है, और बहुत ही अच्छी सिरप है दोस्तों। एक बार आप यूज़ अवश्य करें, चिकित्सक से सलाह लेकर इसको यूज करें, और बहुत ही अच्छी लाभदायक चीज़। धन्यवाद। राम राम सा दोस्त।